अलैकुम। उम्मीद है कि तमाम देखने सुनने वाले दोस्त अहबाब सब खैरियत से होंगे। और आज काफ़ी टाइम बाद जो है मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ यूट्यूब के ऊपर, क्योंकि रियाद का वेदर गुज़िश्ता 2-3 दिन से जो है बहुत ही ज़्यादा डस्टी हो रहा है। तो मैंने कहा चलो इस वेदर के कुछ क्लिप्स आप लोगों के साथ शेयर करूँ, क्योंकि हर साल जो है रियाद में जो है तरह तरह के मौसम, रियाद क्या बल्कि सऊदी अरब के जो है हर शहर का एक अलग ही वेदर है यहाँ पर, ठीक है। तो ताइफ का अलग है, जद्दा, मक्का, रियाद, दमाम, अबहा, और हर सिटी का जो है यहाँ पर एक अलग ही वेदर है। लेकिन रियाद जो कि सऊदी अरब का कैपिटल है, और यहाँ की बारिश भी वैसी जो है डेंजरस है। गर्मी भी यहाँ पर ऐसी ही पड़ती है और सर्दी भी यहाँ पर ऐसी ही पड़ती है। तो गुज़िश्ता 2-3 दिन से जो है बहुत ही ज़्यादा जो है डस्टी वेदर हो रहा है, बहुत ज़्यादा गुबार है। तो मैं ज़्यादा क्लिप तो नहीं बना सका, लेकिन मैंने कहा चलो कि जो भी जो है 1 मिनट 2 मिनट की वीडियो जो मैंने बनाई है तो मैं आपको दिखा सकूं। इतनी ज़्यादा डेंजरस तो नहीं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो है वक्त के साथ साथ ये बढ़ता ही जा रहा है। ये जो मौसम, अचानक गर्मी थी और गर्मी से अचानक जो है ये डस्ट वाला जो है वेदर हो गया। तो मैंने कहा चलो क्यों ना आप लोग के साथ ये वीडियो बनाकर शेयर की जाए। तो वीडियो देखिएगा। वीडियो के बाद आप कुछ भी पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। और आपका ताल्लुक़ किस इलाके से है, किस शहर से है, किस कंट्री से है, तो आप कोशिश कीजिए कि आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो मैं ये कुछ क्लिप्स हैं वेदर के हवाले से रियाद के, तो मैं आप लोग के साथ शेयर करता हूँ, देखिएगा। और वीडियो से मुतालिक आप कुछ भी पूछना चाहते हो तो आप ज़रूर पूछिएगा, ठीक है भाई। तो जी दोस्तों, देखा आपने कि किस तरह से जो है हवा चल रही है और डस्ट वाला वेदर है। तो जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि वीडियो से मुतालिक आप कुछ भी कहना चाहते हो, पूछना चाहते हो, तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए और अपनी कीमती राय से भी आगाह कीजिए। आप जहाँ कहीं भी हैं, अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।